Assalamualaikum. Welcome to our channel. Hope you all are doing good. So अभी खाना देने आई थी अभी को, साथ ही रायान को नाइकी की अपनी सॉक्स चाहिए। और रायान ने क्या पहना हुआ है? रायान, what you wearing? Show. What are you and Ishil wearing? And here is Dua and Azan. My name is Sonic. I want to drink Sonic. देखते हैं सॉक्स अगर रायान की नाइकी की मिलती हैं तो वो लेनी है, साथ ही आपको दिखाते हैं हम बाकी भी। रिमशा गई हुई थी बाजी के घर कल रात को और अभी वापस आ रही है। हम जा रहे हैं बर्ड्स के एरिया में, हार्वी सेंटर, वहाँ पे बर्ड्स को फूड डालेंगे और उसके बाद रायान को नाइकी की सॉक्स लेकर दूंगी। घर में मैंने खाना बनाया था आज, कीमा मटर आलू और रायान का। थैंक यू। ये ईशल के बाल माशाल्लाह ऑयल जो मैं ख़ुद बनाती हूँ उससे बहुत माशाल्लाह थिक एंड लंबे हो गए हैं। इसकी वीडियो भी आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी। मोहम्मद के भी माशाल्लाह बाल बहुत अच्छे ग्रो कर रहे हैं जस्ट बिकॉज ऑफ दैट ऑयल। आज हाई स्ट्रीट में काफ़ी रश है क्योंकि संडे है। हम प्राइमा के बीच से गुजर के जाते हैं बिकॉज ये शॉर्टकट एरिया है। ये आप एरिया है जहाँ बर्ड्स को फूड डालते हैं। जो भी घर में चावल बच जाते हैं या कोई भी खाना बच जाता है ना, उसको मैं बैग में, इशल फट जाएगा इधर बेटा, उसको मैं एक बैग में डालती रहती हूँ और वीक बाद जो है वो आके बर्ड्स को डाल देती हूँ, बजाय इसके कि बिन में फेंके, क्योंकि अच्छी चीज़ नहीं होती खाना बिन में फेंकना। और दो वेस्ट करना भी अच्छा नहीं होता, तो कुछ ना कुछ बच ही जाता है। छोटी मोटी रोटी हो गई, चावल हो गए, वो ज़्यादा सारे बर्ड्स हैं, हम उधर डाल देंगे। दिस इज़ द बैक साइड ऑफ हार्वी सेंटर। फीड देम स्मॉल पीसेस मोहम्मद। I want to feed them big pieces. Big pieces they can't eat, Janu. They can. See? They can. They're breaking it. ये थोड़े से मैंने चावल थे बॉयल, वो भी डाल दिए हैं Some more. और दुआ उनको छोटी सी ब्रेड डालने लगी है। तो look at me. You like veggies? अब बर्ड्स उड़ के चली गई हैं थोड़ी देर के लिए, वो अब आने लगी हैं। दे आर कमिंग डाउन। दे आर कमिंग डाउन। बहुत बड़ा सदका होता है। यूके में कोई गरीब तो होता नहीं है, तो बेहतरीन सदका ये है कि आप यहाँ पे खाना डाल दें। इट्स गुड। And this coat, this one is Irambaji's present on my birthday and it's very warm and cozy. ये टिकटॉक से आई थिंक मिल रहा है, बहुत अच्छी प्राइस है, 25 समथिंग का। बहुत अच्छी इसकी वार्म सी पहनने से लगता है। अब स्पोर्ट्स डायरेक्ट जा रही हूँ। रायन, हमने क्या लेना है? Which one? Why you like Nike? That's my only favorite. Wow. Narayan loves brand stuff. यहाँ पे सेल है स्लेजेंजर की। There are 2 for offers for men's. इनकी भी अच्छी ऑफर्स होती हैं पर ब्रांडेड चीज़ें थोड़ी सी एक्सपेंसिव होती हैं। Yes, kids section is upstairs, so we're gonna go by lift to upstairs. यहाँ फुटबॉल का सारा स्टफ है। Let's see if we can find socks for boys here. Starts from 3 to 5 and a half. Okay. So
Go back to the pool on Lucas. You like this one to Lucas? ऑफर्स अच्छी फिर हमें अभी ने भी ज्वाइन कर लिया बिकॉज रायान वांटेड हिज डैड टू कम एंड चूज द सॉक्स व्हाट्स द एज ऑन इट I don't know. बेटा ये बड़ों की हैं दैट व्हाट आई वाज कंफ्यूज्ड It's so cold. This. I don't know. What is the sign? How do you it's I think Sign on. That's from size 8 to size 13. Oh, okay, thank you. Depends what you like. Cheers, thank you. So it's all नाइकी में नहीं है Why are you crying? Why are you looking pretty? रायान ने नाइकी एयर वाले फुटबॉल शूज़ चूज़ किए हैं और अभी इसका दूसरा पेयर वो आके देंगे तो फिर हम नीचे जाएंगे पेमेंट करने इट्स £60। द बैड थिंग है इनका ऊपर वाले पोर्शन में जो फुटबॉल वाला एरिया है वहाँ पर कोई भी स्टाफ मेंबर नहीं है दिस इज़ वेरी बैड कस्टमर सर्विस इन स्पोर्ट्स डायरेक्ट अब हम शूज़ लेके जा रहे हैं पे करने के लिए एंड देन वी लीव तो सॉक्स उसने बाय किए हैं फुटबॉल वाली एंड देन वी विल जस्ट गो वी हैव टू वेट इन द क्यू इधर हमें तकरीबन आधा घंटा वेट करना पड़ रहा है पहले हमने जूते ढूंढने थे वो ढूंढे हैं उसके बाद अब क्यू लंबी है और एक बंदा सर्व करने वाला है बस अब जा रहे हैं पे करेंगे एंड देन विल गो होम रुमशा आ गई है घर पहुंचने वाली है मैंने शामी कबाब का मसाला रेडी किया था और कीमा मटर आलू बनाए थे बिरयानी कल की थोड़ी सी बची हुई है They are busy, quite busy and taking lots of time. अब सब कुछ ले लिया है इस से भी कुछ छोटी छोटी चीज़ें लेनी थी जो बाय की हैं तो अब हम घर जा रहे हैं और हंसडा का भी स्टाफ मैंने उठाया हुआ है आज़ान और दुआ सो गए हैं अब पार्किंग में आई हूँ पार्किंग जो है वो ऑलरेडी डन कर दी थी अब कार की तरफ चलते हैं और लेट्स गो होम एंड सी आज का व्लॉग यहीं पर एंड करते हैं और दुआओं में याद रखिएगा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा मे अल्लाह पाक ब्लेस यू ऑल अल्लाह हाफिज़ गाइस अल्लाह हाफिज़ I love this.